السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال تعالى في موضع آخر: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. محترم سامعین، دینی اور اسلامی بھائیوں اور اسلامک اسٹڈیز یا ڈی ایس سی ایس کے اس کلاس میں شریک تمام طلبہ و طالبات، یہ ہمارا جو پروگرام ہے ایک تعلیمی پروگرام ہے، تدریسی پروگرام ہے، اور اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی ذمہ داری کو سمجھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مسلمان کے اوپر یہ واجب قرار دیا ہے کہ وہ دین کی ضروری باتوں کو سیکھے. علم دین کی اہمیت تو ہم جانتے ہی ہیں کہ دنیا اور آخرت کی کامیابی ہم اس وقت تک نہیں حاصل کر سکتے ہیں جب تک ہم اللہ کی کتاب کا علم حاصل نہ کریں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا علم حاصل نہ کریں. یہ پروگرام اسی لیے رکھا گیا ہے، اور آج یہ پروگرام کا پہلا دن ہے. آج کچھ تاخیر ہو گئی شروع ہونے میں، انشاءاللہ اگلے جو پروگرام ہوں گے 9 بجے سے فوراً اسٹارٹ کر دیے جائیں گے، اور اس کے اندر جو کورس رکھا گیا ہے، جو نصاب رکھا گیا ہے، الحمدللہ یہاں کے علماء نے تیار کیا ہے اور باقاعدہ اس کو تحقیق کے ساتھ ٹائپ کر کے کتابی شکل دی گئی ہے. تو انشاءاللہ جو بھی پروگرام ہوگا درس کے انداز میں، سیکھنے اور سکھانے کے انداز میں ہوگا. جو بھی لیکچر یہاں پہ عالم دے گا، آپ کو دورانے لیکچر اگر کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، کسی چیز کے سمجھنے میں دشواری ہے، تو آپ اس میں ذرا بھی جھجھک محسوس نہ کریں، اس کو فوراً قلم سے اپنے کاپی میں لکھ لیں سوال، اور جب کلاس ختم ہو جائے، جیسے کہ کوئی بھی یہاں پہ پڑھائے گا، چاہے وہ جنازہ کا کورس پڑھائے چاہے میراث کا، پڑھانے کے بعد وہ 1.5 گھنٹے کے بعد وقفہ لیں گا، 15 منٹ کا، 20 منٹ کا، آدھا گھنٹہ کا. اس وقفے میں پوری آزادی ہوگی کہ آپ جو بھی چاہیں ڈسکس کر سکتے ہیں، جو چیز سوال سمجھ میں نہیں آتا اس کو پوچھ سکتے ہیں، یا کوئی موقف مدرس بیان کر رہا ہے آپ اس کے خلاف جانتے ہیں تو آپ وہاں پہ پیش کر سکتے ہیں، بھائی ہم تو یہ سمجھ رہے تھے آپ یہ بات پیش کرتے ہیں، تو کس دلیل سے پیش کرتے ہیں، سمجھنے کے انداز میں، سمجھانے کے انداز میں، کیونکہ یہ سیکھنے اور سکھانے کا موقع ہے. کوئی ضروری نہیں کہ ہر مسئلے میں استاد کا علم شاگرد سے زیادہ ہو، کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ شاگرد استاد سے آگے نکل جاتا ہے،
جیسے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ آپ نے سنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ پوچھا کہ ایک ایسا درخت ہے جس کا پتہ کبھی نہیں گرتا. سارے صحابہ نے الگ الگ سوال کے جواب دیے, لیکن بعد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ کس کا درخت ہے, کھجور کا درخت ہے. تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں مجھے معلوم تھا لیکن میں شرم کی وجہ سے نہیں بتا سکا. دیکھیے وہاں بڑے بڑے صحابہ موجود تھے. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کاش میرے بیٹے نے بتا دیا ہوتا تو میرے لیے اتنی اتنی خوشی کا سبب ہوتا. سمجھ رہے ہیں نا؟ تو کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہم استاد ہیں تو سارا علم ہمارا مکمل ہو, آپ سے ہر مسئلے میں ہم زیادہ جانتے ہوں. ہو سکتا ہے کسی بھی گوشے میں یا کسی بھی مسئلے میں آپ کا علم ہم سے زیادہ ہو, آپ کا مطالعہ ہم سے زیادہ ہو, تو آپ وہاں فوراً ٹوک سکتے ہیں, منع کر سکتے ہیں, یا آپ وہاں پہ بحث کر سکتے ہیں, جو بھی آپ کی دلیلیں ہیں پیش کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ گمسم رہنے والا پروگرام نہیں ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے جیسے کوئی بھی بات سمجھ میں نہیں آتی آپ کو تو آپ بلا کسی جھجھک کے اس کو بول سکتے ہیں. یہ مت سوچیے گا کہ مولانا ناراض ہو جائیں گے, وہ دلیلیں دے کے سمجھا گئے پھر ہم اس کے بعد بحث کریں گے, کیونکہ یہ اسی کا موقع ہے. دوسروں کی طرح ہمارا پروگرام نہیں ہے کہ ہم ڈنگے کی چوٹ پہ چلا کر کے اپنا موقف بیان کر دیں, اس کے بعد سب جو ہے واہ واہ کر کے نکل جائیں. سمجھ رہے ہیں نا؟ یہ سیکھنے کا موقع ہے. اسپیڈ بھی تیز ہوتی ہے تو آپ وہاں پہ دوران درس بھی بول سکتے, جیسے کہ بھائی نے بولا بھی کہ آپ اسپیڈ تھوڑا سا کم کر دیجئے, بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, الفاظ مشکل ہو رہے ہیں. سمجھ رہے ہیں نا؟ تو میں انشاءاللہ آج کہ دیکھیے کلاس تو انشاءاللہ اگلے سے مکمل طور سے شروع کریں گے. آج کچھ باتیں ابتدائی باتیں جو ہمارے اور آپ کے لیے مفید ہیں وہ انشاءاللہ ہم پیش کریں گے تاکہ ہم اس کی روشنی میں اپنے عزائم کو طے کر سکیں اور اپنے جو ہے ارادے جو ہیں, ہماری جو ہمتیں ہیں, ہماری جو تمنائیں ہیں, علم حاصل کرنے کا جو شوق ہے, اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ کامیاب ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. پہلے ہم یہ سمجھیں گے کہ علم دین کی کتنی بڑی اہمیت ہے. سمجھ رہے ہیں نا؟ جتنی اہمیت علم کی اسلام میں ہے کسی اور دین میں ہے نہیں. کیوں؟ اس دین کی پہلی جو وحی آئی وہ کون سی وحی تھی؟ اقرا. اس میں کیا کہا گیا؟ اقرا پڑھو. یہ نہیں کہا گیا روزہ رکھو, زکوٰۃ دو, حج کرو, یہ نہیں کہا گیا, بلکہ کیا کہا گیا؟ پڑھو. یہ علم دین کی اہمیت کے لیے بہت واضح دلیل ہے. اقرا بسم ربک الذی خلق, یعنی آسمان سے جو وحی پہلی نمبر پہ آتی ہے اس میں کیا کہا جاتا ہے؟ پڑھو. کیونکہ کوئی بھی آدمی جب تک علم نہیں حاصل کرے گا تب تک اس کے اندر بصیرت نہیں پیدا ہوگی. دولت تو حاصل کرنے والے بہت ہیں, مال حاصل کرنے والے بہت ہیں, شہرت حاصل کرنے والے بہت ہیں, لیکن علم ایک ایسی نعمت ہے کہ اس کے ذریعہ انسان کے دل کے اندر بصیرت پیدا ہوتی ہے. بصیرت جانتے ہیں؟ گہرائی, سمجھداری. جیسے کہ مثال دی جاتی ہے, جیسے کہ کوئی کتاب لکھے اور اس کے اندر جو حروف ہوتے ہیں وہ کالی سیاہی سے لکھے جاتے ہیں, تو لوگ مثال دیتے ہیں نا, دیہاتی مثال دیتے ہیں, کالے حروف بھینس کی طرح ہوتے ہیں. سمجھے نا؟ یہ ایک تھوڑا بھونٹا لگتا ہے لیکن حقیقت ہے یہ. جو بھی انسان پڑھا لکھا نہیں ہے آپ یہ نوٹس اس کو دے دو تو کیا بولے گا؟ بھینس کی طرح کالے کالے ہیں, کیونکہ بھینس کالی ہوتی ہے نا عام طور سے. تو ایک دیہاتی مثال ہے لیکن یہ اپنی جگہ پہ فٹ ہے. علم ایک روشنی کا نام ہے. مثال ایک ہے, جیسے کہ عام طور سے جو لوگ پڑھے لکھے نہیں ہوتے ہیں نا وہ ہر جگہ بھٹکتے ہیں. اسٹیشن پہ جائیں گے کون سی گاڑی ہے لوگوں سے پوچھیں گے, کسی جگہ راستہ بھول جائیں گے بورڈ پہ کیا لکھا ہے لوگوں سے پوچھیں گے. سمجھ رہے ہیں نا؟ ٹکٹ کاؤنٹر کہاں ہے لوگوں سے پوچھیں گے. اور جو پڑھا ہے اس کی نگاہ جہاں بھی پڑتی ہے اس کو روشنی نظر آتی ہے. گاڑی پہ دیکھا فلاں جگہ جانے والی ہے نا, جو ہے راستے میں جو سنگ میل لگی ہے لکھا یہ فلاں جگہ راستہ جانے والا ہے, یہاں سے اتنے کلو میٹر ہے, تو روشنی ہے نا. وہ علم جو آپ نے سیکھا ہے اس کو جیسے آپ دیکھتے ہیں آپ کو روشنی مل جاتی ہے نا. تو علم ایک روشنی کا نام ہے. علم کے بغیر انسان کبھی کامیاب نہیں ہوتا, اور علم خاص طور سے آخرت کے لیے بہت ہی ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا, اللہ نے کیا فرمایا؟ کیا میں تمہیں ان کے بارے میں نہ بتا دوں جو عملوں کے اعتبار سے خسارے میں ہیں. ایک انسان کامیاب ہو جا محنت کرنے کے باوجود ناکامیاب ہو تو وہ بہت ہی خسارے کا سبب ہے. مثال کے طور سے ایک بچہ ہے جو محنت بہت کرتا ہے, تعلیم حاصل کرنے میں بہت محنت کرتا ہے, بہت کوشش کرتا ہے نا, پوری پوری رات جاگتا ہے, پڑھتا رہتا ہے, لیکن فیل ہو جاتا ہے. اور ایک جو محنت نہیں کیا وہ بھی فیل ہو جاتا ہے, تو اس میں زیادہ خسارے والا کون ہے؟ جو محنت کرنے کے باوجود فیل ہو گیا. سمجھ رہے ہیں نا؟ تو ایسے دنیا میں بھی دو طرح کے لوگ ہیں. کچھ ایسے ہیں جو بغیر نیم اور ضابطے کی زندگی گزارتے ہیں,
उनको अल्लाह ने फरमाया ये चौपायों की तरह हैं, इनकी जिंदगी का कोई मकसद नहीं है, है ना, ख्वाहिशात के पीछे, शहवात और लज्जात के पीछे जिंदगी गुजार रहे हैं। उनको ना अल्लाह का खौफ है, ना आखिरत का खौफ है, ना कब्र का खौफ है। ये लोग अगर नाकाम हो जाए तो उन पर ज्यादा अफसोस नहीं है, क्योंकि इन्होंने कामयाब होने के लिए कोशिश ही नहीं की। बात समझ में आ रही ना, कामयाब होने के लिए इन्होंने रास्ता तलाश ही नहीं किया। वो बिल्कुल गुमसुम है, सुम्मुम बुकुन अम्यून है, कोई भी बात समझते नहीं है, सुनते नहीं है, उनको हिदायत की बात मालूम भी नहीं। लेकिन एक ऐसा आदमी जो आखिरत को मानता हो, जन्नत और जहन्नम पर ईमान लाता हो, नमाजें पढ़ता हो, रोजे रखता हो, उसके बावजूद वो जहन्नम में चला जाए, तो उस शख्स से तो ज्यादा काबिल अफसोस इसकी जिंदगी है ना, उसकी जिंदगी से ज्यादा काबिल अफसोस इसकी जिंदगी है कि ये सब कुछ करने के बावजूद जहन्नम में जा रहा है। उसने कुछ नहीं किया, दुनिया में तो फायदा उठा लिया, जो भी चाहा जैसा चाहा अमल कर लिया, लेकिन ये तो पाबंदियों में भी है, नमाज है, रोजा है, दूसरे काम है, सब कर रहा है, लेकिन उसके बावजूद वो जहन्नम के अंदर जाएगा। क्यों? अल्लज़ीन ज़ल्ला सअयुहुम फिल हयातिद दुनिया, अल्लाह ने फरमाया खसारे में वो लोग हैं सबसे ज्यादा अमल के एतबार से, जिन्होंने दुनिया में बड़ी मेहनत की आखिरत के लिए, लेकिन उनकी सारी मेहनत रायगा चली गई। ज़ल्ला सअयुहुम फिल हयातिद दुनिया वहुम यहसबूना अन्नहुम यहसिनूना सुनअ, और वो ये समझते रहे हम तो बहुत बड़ा तीर मार रहे हैं। देखें आप कितने लोग हैं जो मोहब्बत रसूल के नाम पे बिदअतें कर रहे हैं, अल्लाह की मोहब्बत के नाम पे कुफ्र कर रहे हैं, शिर्क वाले काम कर रहे हैं। तो ये इल्म इसी चीज से बचाता है इंसान को कि जो आदमी इल्म हासिल करके, दीन समझ करके अमल करता है तो अल्लाह उसके अमल को कबूल कर लेता है। क्योंकि अल्लाह ने फरमाया कि ईमान वालों अपने अल्लाह की इताअत करो, अपने रब की और अपने रसूल की इताअत करो, और अपने अमल को ज़ाया ना करो। तो इल्म दीन इंसान के अमल की हिफाजत करता है, उसके अकीदे की हिफाजत करता है। हमको नहीं मालूम होगा कि सुन्नत क्या है तो हम कुछ भी अमल करते रहेंगे, हमको नहीं मालूम होगा कि तौहीद क्या है तो कुछ भी हम अकीदा रखते रहेंगे। तो कहने का मकसद है ये इल्म खास तौर से आखिरत की कामयाबी के लिए बहुत ही जरूरी है। इसलिए आपने सुना होगा किताबुल्लाह के बाद, कुरान मजीद के बाद इस दुनिया में सबसे अच्छी किताब कौन सी है? कौन सी हदीस? माशाल्लाह, सही जवाब है ना, कुरान मजीद के बाद सबसे अच्छी किताब असहुल कुतुब बाद किताबिल्लाह, अरबी में जो इबारत है असहुल कुतुब बाद किताबिल्लाह, अल्लाह की किताब के बाद सबसे सही किताब सही बुखारी है। और इमाम बुखारी ने उसमें किताब रखा है, किताब का नाम रखा है किताबुल इल्म। क्या नाम रखा है? किताबुल इल्म। और उसमें एक बाब बांधा है, बाबुल इल्म क़ब्ल अल क़ौल वल अमल, बाब है इल्म के बारे में बोलने से और अमल करने से पहले। बोलने और अमल करने से पहले क्या करना चाहिए? इल्म हासिल करना चाहिए। आज देखिए लोग अमल करने से पहले और बोलने से पहले इल्म हासिल नहीं करते, पहले बोलना शुरू कर देते हैं, है कि नहीं यार? हकीकत है, सोशल मीडिया में देखिए, यूट्यूब में देखिए, जो मन में आता है लोग बयान करते रहते हैं, जैसा ये लोगों को गाइड करते रहते हैं। तो इमाम बुखारी ने बाब बांधा, बाबुल इल्म, बाब है इल्म का क़ब्ल अल क़ौल वल अमल, बोलने से और अमल करने से पहले। इसीलिए तो पहली वही नाजिल हुई ना, देखिए कितनी मुताबिकत है इस बाब के अंदर और पहली वही के अंदर। अल्लाह ने कहा इक़रा बिस्म रब्बिकल लज़ी ख़लक़, पढ़ो अपने उस रब के नाम से जिसने पैदा किया, ख़लक़ल इंसाना मिन अलक़, इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया, इक़रा व रब्बुकल अकरम, पढ़ो और आपका रब बड़ा अकरम है, बड़ा बुजुर्ग है, मेहरबान है, अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम, जिसने इल्म सिखाया कलम के जरिया। तो यहां से कलम की भी अहमियत मालूम हो जाती है कि हम इल्म सीखने के लिए आए हैं तो हम में से हर शख्स के पास कलम और नोटबुक होना जरूरी है, क्योंकि उसको लिखेंगे तो महफूज रह जाएगा और सिर्फ सुनेंगे तो भूल जाएगा। तो ये मैंने अहमियत बताई इल्म की कि बोलने से और अमल करने से पहले इल्म हासिल करना जरूरी है, और अगर हम इल्म के बगैर बोलेंगे और अमल करेंगे तो हमारा अंजाम वही होगा जो सूरह कहफ में अल्लाह ने फरमाया कुल हल नुनब्बिकुम बिल अक्सरीना अमाला, अमल के एतबार से खसारे में चले जाएंगे, क्योंकि मालूम ही नहीं होगा सुन्नत क्या है, तौहीद क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या है। इसी तरह अल्लाह ने कुरान में इरशाद फरमाया यूतिल हिकमत मन यशा, अल्लाह ताला जिसको चाहता हिकमत से नवाज देता। यहां भी हिकमत से मुराद कुरान और सुन्नत का इल्म है, शरीयत का इल्म है। वमन यूतल हिकमत फकद उतिया खैरन कसीरा, और जिसको हिकमत से नवाज दिया गया उसे बहुत बड़ी भलाई दे दी गई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، صحیح بخاری کی روایت ہے۔ تم سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ آدھے لوگ ساری چیزوں کو سیکھتے ہیں، قرآن سیکھنے کو حقیر سمجھتے ہیں۔ جو لڑکا لولا ہو، لنگڑا ہو، اندھا ہو، کسی لائق نہ ہو، اس کو حفظ قرآن میں ڈال دیتے ہیں، سمجھ رہے ہیں نا۔ اور جو بچہ اچھا ہو، ذہین و فتین ہو، خوبصورت ہو، تندرست ہو، اس کو ڈاکٹر انجینئر بناتے ہیں۔ جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، اگر خوبصورت اولاد ہے، ذہین اولاد ہے، اس کو دین کی راہ میں لگاؤ، کیونکہ دین کی راہ میں لگا دو گے تو اللہ ضائع کرے گا اس کو؟ نہیں ضائع کرے گا، اچھے سے محنت کرے گا، اس کے پاس علم ہوگا، اس کے پاس بصیرت ہوگی، لوگوں کو جہنم کے راستے سے بچانے کی کوشش کرے گا۔ تو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر کون ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے۔ تو قرآن کا علم یہ تمام علموں میں سب سے افضل ترین علم ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے کہ قیامت کے دن حافظ قرآن کے والدین کو ایک جوڑا پہنایا جائے گا۔ یہاں پہ ایک فرق یاد رکھیے، آج لوگوں میں مشہور و ضعیف روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو حافظ قرآن ہوگا اس کے والدین کے سر پہ تاج پہنایا جائے گا۔ وہ تاج والی روایت ضعیف ہے، لیکن جو جوڑا پہنانے والی روایت ہے وہ صحیح ہے۔ جوڑا بھی کوئی معمولی چیز ہے کیا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کسی کو اس کے بچے کے حافظ قرآن ہونے کی وجہ سے جوڑا پہنائے؟ بڑے شرف کی بات ہو جائے گی۔ آج لوگ حافظ قرآن کے باپ کو حقیر سمجھتے ہیں، بولا چند ہزار روپے تو کمائے گا، یہی بولتے نا، کیا اس کے پاس کمائیے، دو چار ہزار، بیس ہزار، پچیس ہزار، اس کی کوئی ویلو نہیں، لیکن قیامت کے دن ویلو معلوم ہو جائے گی۔ کیونکہ وہ جو حافظ قرآن ہوگا، اگر اللہ کے لیے حفظ قرآن اس نے کیا ہے اور ماں باپ نے اللہ کے لیے اس کے حفظ قرآن میں ڈالا ہے، تو ضرور اللہ تعالیٰ اس کو عظمت و عزت سے نوازے گا، کیونکہ قرآن اللہ کا کلام ہے۔ اور آج ہمارے بچے کامیاب اسی لیے نہیں ہوتے ہیں کہ ہم اخلاص کے ساتھ ان کو علم کے راستے میں نہیں ڈالتے، سمجھ رہے ہیں نا، اخلاص بہت ضروری ہے، ہماری نیتوں کے اندر اخلاص ضروری ہے۔ ہم یہاں پہ علم حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں، ڈی سی ایس میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ علم حاصل ہو جائے تو ہم لوگوں سے بحث کریں گے، سمجھ رہے نا، علم حاصل ہو جائے تو اپنی علم کی بڑائی جتائیں لوگوں کے اندر، ہم سب سے زیادہ جانتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، اخلاص ہونا چاہیے کسی بھی کام میں۔ آپ جو کر رہے ہیں دین کا کام، اخلاص کے بغیر اگر عمل کریں گے کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا حفظ قرآن کی، جب بتائی علامہ احسان الہی ظہیر رحمہ اللہ کا نام آپ نے سنا ہوگا، کتنے بڑے عالم دین تھے اور کتنی قربانیاں ان کی الحمدللہ ہیں، چند سالوں میں اللہ نے ان سے کیسا کام لیا۔ انہوں نے خود بیان کیا، میں نے تقریر میں ان کے سنا، کہا کہ میں جب سات آٹھ سال کا یا دس سال کا ہوا، جو بھی ان کی عمر رہی ہو، تو میرے والد محترم نے میرا داخلہ حفظ قرآن میں کرا دیا۔ سننے ہیں، حفظ قرآن میں کرا دیا، تو لوگ کوستے تھے ان کو، میرے والد صاحب بہت بڑے تاجر تھے، مالدار تھے، لوگ بولتے تھے اتنا بڑا مالدار آدمی بچے کو حفظ قرآن بنانے کی ڈال دیا، تو بڑی بےقوفی کی بات ہے۔ تو کہنے لگے کہ میرے والد محترم نے کہا مجھے اللہ نے دنیا بہت دیا ہے، مجھے دین چاہیے، دنیا کی کوئی کمی نہیں ہے، اللہ دین بھی دے دے تو اور کامیاب ہو جائیں گے۔ تو کہتے ہیں کہ میرے والد صاحب مجھے مدرسہ لے گئے، سنیے گا واقعہ انشاءاللہ یاد رہے گا، میرے والد صاحب مجھے مدرسہ لے گئے، اور جو بھی فضیلتیں حفظ قرآن کی حدیث میں بیان کی گئی وہ سب ان کو معلوم تھا، اور اسی فضیلت کے حاصل کرنے کے لیے میرا نام مدرسے میں ڈلوا دیا کہ یہ بچہ یہاں حفظ قرآن کرے گا۔ بس سمجھ میں آ رہی نا، حافظ بنے گا۔ جب نام میرا درج ہوا تو وہیں اللہ سے دعا کر رہے ہیں، اے اللہ میں نے اپنے بچے کو تیری دین کے لیے ڈال دیا، حفظ قرآن کے لیے ڈال دیا، میرے دل میں کوئی فطور نہیں، اے اللہ یہ حافظ بنے نہ بنے لیکن مجھے اجر ملنا چاہیے، سمجھ رہے نا شیخ۔ اللہ احسان الہی ظہیر رحمہ اللہ نے سن لیا، پھر وہ پکے حافظ بنے اور اتنے اچھے حافظ اور عالم بنے، ان کو بات سمجھ میں آ گئی کہ میرے والد محترم کا انداز کیا ہے، ان کا ارادہ کتنا اچھا ہے۔ انہوں نے سن لیا میرے والد صاحب اس طرح اللہ سے دعا کر رہے تھے کہ اللہ یہ حفظ کرے نہ کرے لیکن میری نیت تو صحیح ہے، میں نے اللہ کے لیے اس کو ڈالا ہے، اللہ مجھے اجر ملنا چاہیے۔ ذرا دیکھیے اخلاص پر، اور اخلاص کی برکت دیکھیے کہ اس کے ذریعے اللہ نے کتنا کام لیا۔ یہ ماں باپ کی دعاؤں کا اثر ہوتا ہے کہ بچے کامیاب ہو جاتے ہیں، تو اخلاص بھی ضروری ہے، ہم یہاں پہ علم سیکھتے ہیں تو ہمیں اخلاص ضروری ہے۔ اسی طرح سے علم کا شوق ایک بہت بڑی نعمت ہے، ہمارے اور آپ کے اندر علم دین کا شوق ہونا چاہیے۔ اگر شوق ہو جائے گا نا تو آپ چلتے پھرتے جو موبائل میں بزی رہتے ہیں نا، کتابیں پڑھیں گے آپ، ایک کتاب ختم ہو جائے دوسری کتاب پڑھیں گے، کیونکہ دو چیزیں ایسی ہیں دنیا میں کہ ان کے حاصل کرنے کے بعد کتنا بھی حاصل کر لیں
आपका पेट नहीं भरता। किसी को मालूम है दो चीजें क्या हैं? दो ऐसी चीजें, माशाल्लाह, इस्नान लायशबान, दो तलबगार ऐसे हैं कि उनका पेट कभी नहीं भरता। एक माल का तलबगार, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, ला यमलाओ जौफ इब्ने आदम इल्ला तुराब, इब्ने आदम के पेट को मिट्टी के सवा कोई चीज भर सकती है? एक लाख से दो लाख, दो लाख से, हम ही लोग देखिए, पहले 5,000 कमाते थे, फिर 10,000, फिर 15,000, फिर कितने लोग लाखों में चले जाते हैं, लेकिन पेट भरता है? बल्कि अंदाजा ऐसा होता है कि जितना ज्यादा कमाते हैं ना, जरूरियात उतनी ज्यादा बढ़ती जाती है, सुकून खत्म होता चला जाता है। तो ये अलग मौजू है। तो बहरहाल कि इंसान को ये चाहिए कि अपने अंदर इल्म का शौक पैदा करे, क्योंकि इल्म का शौक ऐसा है कि इंसान उसमें हमेशा कामयाब रहता है। दौलत का शौक भी ठीक है, लेकिन दौलत अगर इतना ज्यादा शौक आदमी को हो जाए कि वो हलाल और हराम की परवाह ना करे तो बर्बाद हो जाएगा। जरूरत के मुताबिक दौलत हासिल करना का हुक्म है ना, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, फैज़ा कुज़ियतिस सलात फंतशरू फिल अर्ज़ वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, जब नमाज जुमा अदा कर ली जाए तो तुम जमीन में फैल जाओ, रोजी तलाश करो। तो दो चीजें ऐसी हैं जिससे इंसान का पेट कभी नहीं भरता। और हदीस में तो ये आता है कि जो आदमी बूढ़ा हो जाता है तो उसकी दो चीजें और जवान होती रहती हैं, ये भी हदीस है ना। एक इंसान जब बुढ़ापा की उम्र को पहुंचता है, बुढ़ापे की उम्र को, तो एक तो उसके अंदर उम्र की मोहब्बत पैदा हो जाती है और दूसरे माल की, समझे ना, उम्र और लंबी हो जाए और माल और ज्यादा हो जाए। इसलिए कुछ लोग शिकवा करते हैं, अब्बा बहुत बखील और कंजूस हो गए, जवानी में बाप बड़ी फराखदिली से खर्च करता है ना बच्चों पर, लेकिन जब बुढ़ापा आ जाता है तो उसकी हिर्स बढ़ जाती है, तो बच्चे खर्च करते तो वो टोकता है, यहां पे क्यों खर्च किया, वहां पे क्यों खर्च किया। तो इंसान जैसे जैसे बूढ़ा होता है ना, उसकी दो आरजुएं बहुत ज्यादा मजबूत होती जाती हैं। तूलुल अमल, अमल माने आरजू, यानी जिंदगी, हुब्बुल आइश, जिंदा जिंदगी और लंबी हो जाए और माल और ज्यादा मिले। तो बहरहाल इल्म का शौक ऐसा है कि इंसान को कामयाबी की तरफ ले जाता है। इल्म जो मोहब्बत करता है इल्म से, उस इंसान की जिंदगी में कामयाबी आती रहती हैं, और जो इल्म को छोड़ देता है वो नाकाम होना मुराद हो जाता है। इल्म और माल में इतना फर्क है, अगर कोई आदमी समझ ले तो इल्म का शौक अपने अंदर ज्यादा पैदा करेगा, क्योंकि इल्म एक इंसान की हिफाजत करता है, करता है ना। आप आलिम बन गए, हाफिज बन गए, प्रोफेसर बन गए, इंजीनियर बन गए, तो उस इल्म से आपकी सेफ्टी हो जाती है ना, आपका एक मकाम, दर्जा, एक वैल्यू बढ़ जाता है। लेकिन माल की हिफाजत खुद करना पड़ती है। आप देखिए, जो बहुत बड़े मालदार होते हैं, करोड़पति, अरबपति, उनके सर में बाल नहीं होते, टेंशन टेंशन उनकी जिंदगी में हो जाता है, समझ रहे ना। आपके पास 10 दुकानें हैं, 15 दुकानें हैं, तो आपको सुकून रहेगा? हर जगह टेंशन, वहां का माल कहीं ना चला जाए, वहां का माल कहीं ना चला जाए, कहीं चोरी ना हो जाए। तो इल्म एक ऐसी चीज है जो इंसान की हिफाजत करती है, करता है। इल्म एक ऐसी नेमत है, और माल ऐसी चीज है जिसकी हिफाजत इंसान को खुद करनी पड़ती है। एक पहला फर्क है, और दूसरा फर्क यह है कि इल्म जितना खर्च करेंगे बढ़ता जाएगा और माल बज़ाहिर कम हो जाता है। ये और बात है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सदका करने से माल कम नहीं होता, वो ईमान की बात है, अल्लाह के लिए खर्च करेंगे तो अल्लाह बरकत देगा, लेकिन बज़ाहिर कम हो जाता है ना। आपके पास 1,000 रुपये, आपने 500 खर्च कर दिया, 500 आपके पास बचा, लेकिन इल्म एक ऐसी दौलत है इल्म कि जितना भी खर्च करेंगे उतना ज्यादा वो बढ़ता चला जाएगा। एक मिसाल है, मिसाल के तौर से आप यहां बैठे हुए हैं, आज आप लेक्चर सुन रहे हैं, आपने चंद पॉइंट को नोट किया, नोट करने के बाद आप यहां से अपने घर गए, अपने मोहल्ले में गए, और वहां आपने 4 लोगों को यही सबक पढ़ा दिया। बात समझ में आ रही ना। यहां जो इल्म आपने सीखा, जो भी मैंने बताया, जो भी आपको समझ में आया, उन चीजों को आपने लिख लिया, और लिखने के बाद जैसे मैं समझा रहा हूं ऐसे आपने 2-4 लोगों को जाकर बारी बारी समझा दिया, तो आपके इल्म में कमी हुई कि जाती हुई? जाती हुई ना, आपका इल्म मजबूत हो गया। इसीलिए आप देखते हैं कि वो स्टूडेंट, वो तलबा जो पढ़ने के जमाने में बच्चों को सबक दोहरवाते हैं, जैसे कि आप लोग इतने लोग बैठे हुए हैं ना, तो हम लोग भी जब पढ़ रहे थे तो ऐसे ही बैठते थे उस्ताद के सामने, और मगरिब से इशा के दौरान हम लोगों का मुजाकरा होता था। मुजाकरा माने दर्स को रिपीट करना, क्लास में जो पढ़ते हैं ना उसको दोहराना। तो उसमें से एक जो जहीन तलबा होते थे, जहीन तलबा में से जो ज्यादा होशियार होते थे,
वो बैठते थे उस्ताद की जगह पे, यानी उस्ताद की हैसियत से। सारे बच्चे बैठे हुए थे, रहते थे, और जो सबसे जहीन होता था वो किताब खोल करके बिल्कुल वैसे ही पढ़ाता था जैसे उस्ताद ने पढ़ाया है। जहीन होते ना, कैच कर लेते थे उसको, चाहे वो लिख करके चाहे याद करके। फिर उस दौरान अगर कोई चीज़ भूलती थी तो दूसरे तलबा बता देते थे, यहाँ पे शेख ने ये भी बताया, ये भी बताया। तो वो मुजाकरा कराने वाला क्या उसका इल्म कमज़ोर होगा? बढ़ जाएगा ना। वो इल्म बांट रहा है लेकिन फिर भी इल्म बढ़ रहा है। जितना ज़्यादा मुजाकरा कराएगा, जितना ज़्यादा लोगों को समझाएगा, उतनी एक्सपीरियंस होता जाएगा। इसलिए इल्म से हमें मोहब्बत करनी चाहिए कि इल्म कितना भी खर्च करोगे बढ़ता जाएगा, और अगर हमें मालूम है तो हमें छुपाना भी नहीं चाहिए, इल्म को छुपाना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर किसी से किसी इल्म के बारे में पूछा जाए और वो जानता हो उसको फिर छुपा ले तो उसे आग की लगाम पहनाई जाएगी, समझ रहे हैं, उसके मुंह के अंदर आग की लगाम होगी। तो इल्म को छुपाना नहीं चाहिए, और ये सोचना चाहिए कि इल्म जितना भी खर्च करेंगे उतना ये बढ़ेगा, कभी उसमें कमी नहीं होती है। अब मैं कुछ बातें ऐसी बयान करना चाहता हूं जिससे हमें मालूम पड़े कि हम इल्म से दूर क्यों हैं, इल्म से दूरी के असबाब क्या हैं। क्योंकि आज अक्सर लोगों को देखो इल्म दीन का कोई शौक नहीं होता, दुनिया के बारे में बहुत सारी मालूम हासिल कर लेंगे, ड्राइवरी सीखते हैं और इसी तरह से बहुत सारे दूसरे काम सीखते हैं दुनिया कमाने के लिए, लेकिन दीन जिसके बगैर हम जन्नत हासिल नहीं कर सकते उसको सीखने की कोशिश नहीं करते। और हमने आपको बता दिया तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिमिन, इल्म दीन हासिल करना फ़र्ज है, बुनियादी बातों का सीखना हर मुसलमान पर फ़र्ज है। हमारे समाज में इल्म दीन से दूरी के असबाब में एक अहम सबब, पहला सबब यह है कि आजकल हमारे यहाँ माल की मोहब्बत इल्म की मोहब्बत पर गालिब हो गई है, समझ रहे हैं, माल की मोहब्बत इल्म की मोहब्बत पर गालिब हो गई है। जबकि दूसरे लोग ऐसे हैं जो इल्म को अहमियत दे रहे हैं। आप देखिए गैरों की गलियों में जाकर के देखिए, फजर की नमाज के बाद मैंने देखा बहुत सारी गलियों में जहां दूसरे लोग रहते हैं, गैर मुस्लिम लोग रहते हैं, हर घर में मोहल्ले में कोई ना कोई ट्यूशन पढ़ा रहा है, बच्चे को जगा करके उसको सबक दोहरवा रहा है ना, उसके सबक की तैयारी करा रहा है, और हम लोग सो रहे हैं। बड़े लोग भी फजर की नमाज में बेदार नहीं होते और लोग अपने काम में बहुत ही मेहनत कर रहे हैं, समझ रहे हैं ना। तो ये पहला सबब है कि बचपन से ही हम लोग अपने बच्चों को रोजी की फिक्र में लगा देते हैं, ये अच्छी बात नहीं है। क्योंकि बचपन का की जो उम्र होती है वो किसके लिए होती है? इल्म सीखने के लिए होती है, तरबियत के लिए होती है, कैरेक्टर और अखलाक के जो है सुधारने के लिए होती है। लेकिन आज बचपन में ही लोग अपने बच्चों को किसी न किसी काम में लगा देते हैं, 5-6 तक बच्चों को पढ़ाया, 7-8 तक पढ़ाया, उसके बाद तालीम छोड़ दिया, तालीम छोड़ने के बाद बम्बई है, दिल्ली है, किसी और जगह है, तो क्या होता है वो जो कमाई शुरू करता है उतने में ही रह जाता है। इल्ला माशाल्लाह अल्लाह किसी को दे दे तो दे दे, वरना उनको कोई तरक्की मिलती है? वो मजदूरी करेगा तो जिंदगी उन मजदूरी ही करेगा, जो कि मेहनत करेगा बचपन से वो करता ही रहेगा, क्योंकि उसके लिए तरक्की के रास्ते बंद हो जाते, खुलते नहीं है। इल्ला है कि कोई बहुत पैसे वाला हो, उसके जरिए कोई दुकान वगैरह कर ले तो दूसरी बात है, या कोई हराम तरीके से कमा करके अपना मालदार हो जाए, समझ रहे ना। लेकिन ये जो इल्म सीखने की उम्र है, इसमें अगर इल्म सीखने का मौका बच्चों को दिया जाए, इल्म सिखाया जाए, तो उस इल्म के दर्जात बढ़ते बढ़ते उसके लिए तरक्की के बहुत सारे दरवाजे खुल जाते हैं। बच्चा आलिम बन जाएगा, हाफिज बन जाएगा, इंजीनियर बन जाएगा, डॉक्टर बन जाएगा, प्रोफेसर बन जाएगा। तो जब तक नहीं बनेगा तब तक तो प्रॉब्लम है, लेकिन बनने के बाद रास्ते खुल जाएंगे। और आपने उसको तालीम छुड़वा दिया और नौकरी में लगा दिया, जिंदगी भर नौकरी करेगा वो, उसको कोई रास्ता मिलेगा? उसके पास डिग्री नहीं, इल्म नहीं, कोई पूछेगा उसको? नहीं पूछेगा। इल्ला है कि वो हराम तरीके में पढ़ जाए, नजायज तरीके में पढ़ जाए, फिर सिर्फ दौलत ही कमाए, अल्लाह और दीन से दूर हो जाएगा। तो ये पहला सबब है, ये सबब समझ में आ रहा है ना। बचपन ही से हम बच्चों को माश की फिक्र में लगा देते। कितने लोग ऐसे हैं जो 8-10 या 15 साल के बाद बच्चों को तालीम नहीं दिलाते, बोले पैसे नहीं है, कहाँ से पैसा आएगा, खर्चा कहाँ से आएगा? हालांकि अल्लाह ताला इंतजाम करने वाला है, अगर बच्चा जहीन और फतीन हो, पढ़ने वाला हो, तो गरीबी उसको तालीम से रोकती है? नहीं रोकती है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भी दो भाई अलीगढ़ पढ़ रहे हैं, लोगों को ताज्जुब भी होता है कि ये लोग कैसे पढ़ रहे हैं, समझ रहे ना। लेकिन इल्म का शौक ले गया उनको, इल्म का शौक आदमी को कहां से कहां तक पहुंचा देता है। और आप देखिए बड़े बड़े पोस्ट पे जो बच्चे पहुंचते हैं ना, अक्सर गरीबों के बच्चे होते हैं, समझ रहे ना। क्योंकि इल्म के लिए पैसे की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है, फीस वगैरह में या किताबों के वगैरह में बहुत ज्यादा पैसे नहीं लगते, अल्लाह ताला उसका इंतजाम कर देता है। और अगर पैसे ज्यादा दे दिए जाए तो वो बिगड़ने के चांस ज्यादा हो जाते हैं। जिन बच्चों को घर से पैसे ज्यादा मिलते हैं वो ज्यादा अच्छा पढ़ते हैं? नहीं पढ़ते। ज्यादा पैसा उनको गुमराह कर देता है, और जिनके दिल में शौक होता है तो पैसे की कमी भी अल्लाह पूरा कर देता है।
शौक से पढ़ेंगे, कोई ना कोई जरिया अल्लाह ताला असबाब पैदा कर देता है। और आज भी बहुत सारे ऐसे जो है तंजीमें हैं जो तालीम की राह में लोगों की मदद करती हैं, समझ रहे ना। तो ये फिक्र कि बचपन से बच्चों को तालीम में लगाएंगे नहीं तो हम मालदार बन जाएंगे, अच्छी बात है नहीं अच्छी बात है। आप देखिए जो लोग बचपन से बच्चों को सिर्फ दौलत में लगा देते हैं ना, वो बच्चे मालदार तो हो जाते हैं लेकिन माँ बाप के फरमाबरदार नहीं होते, बिल्कुल नहीं होते। आपने देखा कितने घरों में है बचपन से बच्चों को लगा दिया काम में, रुपया पैसा कमाने में, दौलत के हरीस हो गए, दौलत के हरीस हो गए, खुशहाल तो हो गए लेकिन मोहब्बत उनके दरमियान नहीं है। लोग बाप को बहुत पुरसुकून महसूस करें, बाप कितना अच्छा है, कितने बच्चे कमा रहे हैं, है ना, दौलत की कोई कमी नहीं है, लेकिन बाप के दिल से पूछो ये सारे के सारे खुदगर्ज हैं, सब पैसे के हरीस हैं, उनको अल्लाह से मोहब्बत नहीं, नबी से मोहब्बत नहीं, आखिरत की कोई फिक्र नहीं। तो जिंदगी में ही वो दौलत उनके लिए बायसे जो है जहमत बन जाती है, बाप के लिए भी बच्चों के लिए भी। लेकिन बाहर लोग सोचते हैं अरे दुनिया में बाप ने मालदार कर दिया बच्चों को, बाप खुशहाल हो गया, बच्चे भी खुशहाल है, इल्म दीन नहीं सीखा तो खुशहाली उनको नहीं मिल सकती है। और एक बाप ऐसा है जिसने अपने बच्चों की तालीम में मेहनत किया बचपन से लेकर जवानी तक और आखिरी उम्र तक, जब तक बाप जिंदा रहा ना बच्चों की तालीम और तरक्की के लिए कोशिश करता रहा, उसने यही नहीं देखा कि हम खुशहाल कब बनेंगे। अब बाप तो चला गया दुनिया से, उन्होंने खुशहाली नहीं देखी उसने, लेकिन बच्चों की तालीम पर ध्यान दिया, तरबियत पे ध्यान दिया, बच्चों को नेक बनाया, उनको अखलाक के एतबार से उमदा बनाया, तो बच्चों की वफात के, बाप की वफात के बाद बच्चे खुशहाल हो गए, बाप की जिंदगी में खुशहाली नहीं आई, बाद में खुशहाल हुए। तो लोग कहते हैं अरे क्या फायदा हुआ, इतना मेहनत करके चला गया, खुशहाली का दौर नहीं देखा। बात समझ में आ रही ना, एक तो मालदार आदमी जिसने दुनिया में बच्चों को माल दौलत दे दिया और देने के बाद उनकी फितरों को देख लिया कि ये सब सिर्फ दौलत के हरीस हैं, तो वो बाप खुशहाल है क्या? ये बाप है कि दुनिया से चला गया बच्चों को तालीम और तरक्की में आगे देखते हुए, उसकी आरजू तमन्ना करते, दुआएं देते हुए, बाप की वफात के बाद बच्चे चंद सालों के बाद सब अपने पैरों पे खड़े हो गए, सब अच्छे आलिम बन गए, ये दीन के दाई बन गए, उसके बाद अल्लाह ताला से वो सब दुआ करते हैं रब इरहम हुमा कमा रब्बयानी सगीरा। और जाहिर सी बात है ऐसे बच्चों के दिल से दुआ निकलेगी, अब्बा हमारे लिए सब कुछ लुटा दिए। सोचेंगे ना बच्चे कि हमारे वालिद मोहतरम ने हमारे लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया, कभी उन्होंने सुख और चैन को सोचा नहीं, समझ रहे ना, अपनी पूरी पूंजी लगा दी हमारी तालीम में तरबियत में। तो उन बच्चों के दिल में बाप की मोहब्बत पैदा होती है, समझ रहे ना, वो बच्चे आखिरी वक्त तक अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं रब इरहम हुमा कमा रब्बयानी सगीरा। और ये बाप जो सिर्फ दौलत अपने बच्चों को दे के जाता, इल्म नहीं सिखाता, अल्लाह कड़ेर उसके दिल के अंदर पैदा नहीं करता, उसकी जिंदगी में ही बेटे उसके दुश्मन बन जाते हैं, बुढ़ापे में कोई सहारा नहीं बनता। और हर बेटा ये चाहता है कि बाप की जो जमीन है जायदाद सब हमारे पास आ जाए, क्योंकि हरीस बन चुके वो बच्चे, बचपन से आपने दौलत की हिस्स सिखाई, तो दुनिया की नजरों में तो बाप खुशहाल होगा लेकिन उसके दिल से पूछो उसको सुकून नहीं मिलता, क्योंकि बच्चे माल के हरीस हो जाते हैं। और जो आदमी आखिरी वक्त तक अपने बच्चों की तालीम और तरबियत पर ध्यान देता है, उनको नेक बनाने की कोशिश करता है, चाहे दुनिया में उनकी खुशहाली ना देख सके लेकिन मरने के बाद उनकी दुआओं से उसकी कब्र में उसको सुकून मिलता है, बेटों की दुआओं से मरने के बाद बरज़खी जिंदगी में उसको आराम मिलता है, पुलसरात में भी वो दुआएं काम आएंगी, मैदान महशर में भी काम आएंगी, जब नेकियां तोली जाएंगी, बुराइयां तोली जाएंगी तो भी नेकियों में इजाफा होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन एक आदमी को जन्नत के अंदर दाखिल कर दिया जाएगा, कहाँ दाखिल कर दिया जाएगा, जन्नत में, उसके दर्जात बुलंद होते रहेंगे, उसके दर्जात बुलंद होते रहेंगे। तो बंदा अल्लाह से कहेगा अल्लाह मैंने तो इतनी नमाजें नहीं पढ़ी थी, मैंने तो इतने रोजे नहीं रखे थे, ये दर्जात कैसे बुलंद हो रहे हैं? तो उनको जवाब दिया जाएगा, उस बंदे को जवाब दिया जाएगा बे इस्तिगफार वलदी का लका, ये अल्लाह के बंदे ये तेरा दर्जा जो बढ़ रहा है ये तेरे बेटे की दुआ की वजह से, तेरा बेटा तेरे हक में दुआ करता है, क्या दुआ है, रब इरहम हुमा कमा रब्बयानी सगीरा। कितनी बड़ी नेमत है, देखिए बच्चों को आदमी दीनदार बनाए, इल्म सिखाए, उनकी अच्छी तरबियत करे, दौलत चाहे मिले कि ना मिले, अगर नेक बना करके दुनिया से चला गया तो इंसान कामयाब हो जाएगा, लेकिन अगर बच्चों को नेक नहीं बनाया बस दीन बना दिया तो दौलत के हरीस बच्चे कभी माँ बाप के लिए दुआ नहीं करते, वो दौलत के नशे में चूर रहते हैं। और दूसरा सबब यह है इल्म से दूरी का, शर्मो हया। बहुत सारे लोग होते हैं जो हमारे समाज और माशरे में बड़े बड़े गुनाहों के मुर्तकिब होते हैं, उनको शक होता है कि कहीं ये गुनाह ना हो, जानते हैं ना, शक होता है मैं जो कर रहा हूं ये कहीं गलत ना हो, लेकिन पूछते नहीं कि अगर पूछेंगे तो कभी मौलाना साहब नाराज ना हो जाए, पूछेंगे बोले इतने बड़े हो गए नहीं जानते हो, तो ये बात सही है,
कभी भी आदमी को इल्म मालूम ना हो तो सवाल कर लेना चाहिए। और आजकल अल्हम्दुलिल्लाह तो बहुत सारे जराए हैं, आप मजलिस में नहीं पूछ सकते, फोन करके पूछ लीजिए, अकेले में पूछ लीजिए, तन्हाई में पूछ लीजिए, ऐसे नहीं पूछ सकते व्हाट्सएप में मैसेज कर दीजिए, ऑडियो मैसेज कर दीजिए, टेक्स्ट मैसेज लिख करके भेज दीजिए, आपको जवाब पर्सनल मिल जाएगा, आपका जो है जवाब किसी को नहीं सुनाया जाएगा, समझ रहे ना। तो ये एक सबब ये भी है कि आज लोग शर्म की वजह से नहीं इल्म सीखते। और हमारे कुछ नौजवान अगर सीख लें और किसी बड़ी उम्र वाले को बता दें, दादा जान आपकी नमाज का ये तरीका सही नहीं है, बोलेंगे हमारे सामने ये नंगे घूमता था, छोटा सा बच्चा था, हमको सिखाने आया, ऐसे लोग बोलते हैं ना, गलत तरीका है। कोई बड़ी उम्र का हो जाए और अगर कोई चीज़ मालूम ना हो और हम प्यार से उसको समझा दें तो उसको मान लेना चाहिए ना, लेकिन आज लोग नहीं मानते, बोले इतने दिनों से तो हम ऐसे पढ़ते आ रहे हैं, इतने दिनों से हम ऐसे ही करते आ रहे हैं। तो शर्म नहीं करना चाहिए इल्म के सीखने में, शर्म नहीं करना चाहिए, सवाल पूछ लेना चाहिए, क्योंकि सवाल पूछने से आदमी के इल्म के अंदर इजाफा हो जाता है। आपको मालूम है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का वाकया कि एक सहाबी एक जंग में जख्मी हो गए, है ना, जनाबत उनको लायक हो गई थी, जुनबी थे, उन्होंने मसला पूछा, कहा क्या करूं, मेरे पास जख्म है, मैं गुस्ल करूंगा तो मुझे तकलीफ होगी। तो लोगों ने कहा नहीं, जुनबी की हालत में, जनाबत की हालत में तुम नमाज नहीं पढ़ सकते, तुमको गुस्ल करना ही पड़ेगा। तो गुस्ल किया तो उनकी वफात हो गई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत तकलीफ हुई। अबू दाऊद के अंदर वाकया मौजूद है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत तकलीफ हुई। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा बद्दुआ किया, कातलहुमुल्लाहु कतलूह, अल्लाह उनको गारत करे, उन्होंने उस बंदे को कत्ल कर दिया। समझ में आ रही बात। तो सवाल का जवाब मालूम ना हो तो आदमी को पूछ लेना चाहिए, क्या गलत फतवे दे दे, जो भी मन में आए फतवा देते चला जाए। तो इल्म का सीखना बहुत जरूरी है, चाहे कितना भी बड़ा हो जाए इंसान, उसको शर्म करना नहीं चाहिए, क्योंकि शर्म करेगा इंसान तो इल्म हासिल नहीं कर सकता है। जो भी सवाल आदमी के जहन में खटके फौरन उसको पूछ लेना चाहिए। और इसी तरह से ये जो क्लासेज है अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें हम देखते हैं हर उम्र के लोग शरीक होते हैं, ये बहुत ही अच्छी बात है। कितनी भी उम्र हो जाए आप इल्म हासिल करते रहें। इसके बारे में जो रवायत बयान की जाती है वो ज़ईफ रवायत है। वो रवायत क्या है, उत्लुबुल इल्म मिन अल महदी इला लहद, ये रवायत ज़ईफ है, मुनकर रवायत है कि इल्म हासिल करो माँ की गोद से लेकर के कब्र तक, ये हदीस सही नहीं है, लेकिन इसके ताकीद और तरदीब इस्लाम में है कि इल्म हासिल करते रहो, किसी भी उम्र में इल्म से आदमी को गाफिल नहीं होना चाहिए। तो दूसरा सबक समझ में आ गया ना, कि बहुत सारे लोगों को आप यहाँ क्लास में बुलाएं, बोले इतना बड़ा हो गया मैं अब सीखूंगा, जैसे बहुत सारे लोग मना कर देते हैं, कोर्स में बुलाया जाता है सीखने सिखाने के लिए, बोले मौलाना साहब इतने हम बड़े हो गए, हमारे साथ छोटे छोटे बच्चे बैठेंगे तो ये कैसे हासिल करेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। इल्म का शौक इंसान को कभी भी इस बात से नहीं रोकता कि वो बड़ा हो गया तो इल्म ना सीखे, इल्म हर उम्र में सीखना चाहिए, क्योंकि इल्म ये किसी की इजारादारी नहीं है, इसके ऊपर ज़रूरी नहीं है कि इंसान जो है बड़ा हो जाए तो इल्म ना सीखे। सहाबे किराम जब भी मुसलमान हुए, इस्लाम कबूल किया, इल्म सीखा उन्होंने, और जिसके दिल में मोहब्बत होती है दीन इस्लाम की, वो कितना बूढ़ा क्यों ना हो जाए इल्म सीखता रहता है, उसको शौक होता है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो लोगों की जिंदगियां काबिले रश्क हैं, ला हसद इल्ला फिस्नतैन, रश्क सिर्फ दो लोगों पर जायज है, रजुलन आताहुल्लाहु मालन, एक ऐसा शख्स जिसको अल्लाह ने माल दिया वो अल्लाह के राह में खर्च करता है तो उस पर रश्क करना चाहिए कि काश अल्लाह ताला हमको भी ऐसी दौलत और ऐसी तौफीक अता फरमाए। और वो शख्स जिसको अल्लाह ने इल्म दिया है, वो इल्म सीखता भी है, लोगों को सिखाता भी है, तो वो भी काबिले रश्क है, बड़ी अल्लाह की नेमत है। तो इस नेमत की हमें कदर करनी चाहिए, और कोई भी उम्र हो हमको सीखने से भागना नहीं चाहिए। तीसरा सबब है जो इल्म दीन से लोग दूर हैं, वो है कि दीन सीखने से क्या मिलेगा। ये बहुत ही बड़ी गुमराही है भाई, दीन सीखने से तो अल्लाह की मार्फत मिलेगी, हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मार्फत मिलेगी, दीन सीखने से कब्र के सवालों का जवाब हम हासिल करेंगे। हर इंसान को तीन सवालों का जवाब देना है, सबको मालूम है ना, मन रब्बु का, माँ दीनों का, मन नबीयों का, कयामत के पांच सवालों का जवाब देना है, उम्र कहाँ गुजारी, जवानी कैसे बिताई, माल कहाँ से कमाया, कहाँ पे खर्च किया, इल्म जो मिला उस पर कितना अमल किया, इन सारे सवालों का जवाब अगर हासिल करना है तो कुरान और सुन्नत में मिलेगा, ये घर बैठे मिल जाएगा। क्या इतना ही जवाब काफ़ी है कि हमारा रब अल्लाह है, हमारा दीन इस्लाम, हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतना ही जवाब काफ़ी है? नहीं काफ़ी है, उसकी तफसीलात ज़रूरी है, अल्लाह के बारे में, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, दीन के बारे में, इसी तरह से क़यामत के बारे में जो भी तफसीलात है, उन चीज़ों को जाने बगैर हम इन सवालों के जवाब को हल कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते। इल्म जब होगा तब हल करेंगे ना, अगर इल्म नहीं होगा तो नहीं हल कर सकते। सिर्फ इतना ही जान लेना काफ़ी नहीं कि अल्लाह ताला पूछेगा कि तुमने जवानी कैसे गुजारी, ज़िंदगी कैसे गुजारी, उसका इल्म भी ज़रूरी है ना, जवानी कैसे गुजारना चाहिए, ज़िंदगी कैसे गुजारना चाहिए, समझ रहे ना।
تو علم حاصل کریں گے تو ہمارے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہوتا ہے، اللہ کا خوف، اللہ رب العالمین کی عظمت، اور یہ ساری چیزیں انسان کو نیکی کے راستے کی طرف لے جاتی ہیں۔ یہ ایک مثال میں دینا چاہتا ہوں کہ ایک انسان جو عالم ہے، عالم معنی دین کو سمجھنے والا، عالم سے مراد جو ہے وہ سند والا عالم مراد نہیں ہے کہ سارے لوگ جو ہے سند یافتہ ہوں تو انہیں کو عالم کہیں گے، اس کے علاوہ جو بھی جتنا علم رکھتا ہے اس کے اعتبار سے قرآن میں کہا گیا انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، اللہ سے ڈرنے والے علماء ہیں، تو علماء میں وہ سارے لوگ آئیں گے جو اللہ کی معرفت رکھتے ہیں، قرآن و سنت کے علم رکھتے ہیں، ہے نا، قرآن و سنت کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، تو سارے لوگ جو اللہ کو سمجھنے والے ہیں۔ اس میں یہ فرق بتایا گیا کہ جس کے پاس جتنا علم ہوگا اتنا اللہ سے ڈرے گا، علم سے مراد یقین ہے یہاں پہ، سمجھے نا، علم سے مراد یقین، جو ہمارا ایمان ہے نا جنت و جہنم پر، قبر کے عذاب پر، پل صراط پر، اس پہ جتنا زیادہ یقین ہوگا اتنا زیادہ ہم اللہ سے ڈرنے والے ہوں گے، اور جتنا کم یقین ہوگا اتنا زیادہ ہم اللہ سے دور رہیں گے، سمجھ رہے نا۔ اس کی مثال ہم دیتے، جیسے مثال کے طور سے ہم لوگ پڑھے لکھے ہیں، کوئی گناہ کی بات آ جائے تو ہمارے دل میں ایک ڈر پیدا ہوتا ہے، خوف پیدا ہوتا ہے، ہم وہ گناہ نہیں کرتے، اور ہمارے پڑوس میں ایسے لوگ بھی ہیں جو گناہوں سے کھیلتے ہیں، سمجھ رہے نا، گناہوں سے بالکل کھیلتے ہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ کی نظر میں وہ بہت بڑا گناہ کر رہے ہیں لیکن ان کی نظر میں کھلونا ہے، ذرا بھی خوف نہیں ان کو، بولے تو ایسا ہوتا ہے نا، ایسا تو سب لوگ کر رہے ہیں، ہم کو کیا ہے، گناہوں سے کھیلتے ہیں، نافرمانی کی زندگی گزارتے ہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی فرق، کوئی احساس نہیں ہوتا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ پوچھا گیا ایمان کی پہچان کیا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اثرت حسناتک وساءتک سیئاتک فانت مؤمن، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تمہاری نیکی کرنے کے بعد دل کو خوشی ہو جائے اور تمہارے گناہ کے بعد تمہارے دل میں بے چینی پیدا ہو تو سمجھ لینا تمہارے پاس ایمان ہے، لیکن اگر دونوں برابر ہے، نیکی کرو تو بھی گناہ کرو تو بھی دل میں کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے، تو ایمان باقی ہے، ایمان باقی نہیں ہے۔ تو ایک سبب یہ بھی ہے کہ انسان کو چاہیے کہ وہ علم کو، دین کو سمجھنے کی کوشش کرے، علم کے بغیر انسان کا ایمان مضبوط نہیں ہوگا، جتنا علم بڑھے گا اتنا آدمی کا ایمان مضبوط ہوگا، اور جتنا ایمان مضبوط ہوگا اتنا زیادہ اللہ سے وہ ڈرے گا۔ یرفع اللہ الذین آمنوا الذین منکم الذین اوتوا العلم درجات، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ تم میں سے ایمان والوں کے درجات کو بڑھا دیتا ہے، اور جو ایمان کے ساتھ علم بھی حاصل کرتے ہیں ان کے درجات کو اللہ تعالیٰ اور بڑھا دیتا ہے۔ اسی طرح سے ایک اور سبب ہے غیروں کی تہذیب و تمدن سے محبت، علم دین سے دوری کا ایک سبب یہ بھی ہے۔ اب بچوں کو آپ بچپن میں ہی انگلش میڈیم اسکولوں میں داخل کرتے ہیں یا عیسائی مشنریوں کے اسکولوں میں داخل کر دیتے ہیں، اپنے پاس انتظام نہیں کرتے کوئی ایسا مدرسہ اور کالج ہو جس میں ہمارے پاس دین کی بھی تعلیم ہو اور دنیا کی ساری تعلیم ہو موجود ہو، تو ہم بچپن سے ان کو ادھر کیوں ڈالتے ہیں؟ ایک اسکول کا نام ہے فیوچر ریڈی، مجھے تو انگلش نہیں آتی، اس میں لکھا تھا فیوچر ریڈی اسکول، بالکل عیسائی مشنری کا اسکول ہے، تو اس طرح کے لوگ نام رکھتے ہیں فیوچر ریڈی اسکول، یعنی آپ یہاں داخل کریں گے نا تو بچے کا مستقبل سنور جائے گا، اس سے بھی لکھا رہتا ہے اس واقعہ، اور ان کے نام بھی ایسے ہوتے ہیں پرکشش، سمجھ رہے نا، کہ آدمی اسکول کا نام دیکھ کر ہی دیوانہ ہو جاتا ہے۔ فیوچر ریڈی اسکول مانے جو بچہ یہاں پڑھے گا اس کا مستقبل روشن ہے، جبکہ اس کا مستقبل روشن نہیں ہے، جب اسلام نہیں سیکھے گا تو کیسے روشن ہوگا مستقبل۔ تو یہ غیروں کی تہذیب و تمدن سے محبت اور اس سے لگاؤ، ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم اپنا علم حاصل کریں گے، اپنے طریقے سے علم دین سیکھیں گے، یا اپنے جو ہے جو اپنے اسکول ہیں اس میں داخل کریں گے تو اتنی ترقی نہیں ملے گی، سمجھ رہے نا، اس کی وجہ سے بھی لوگ بچپن سے اپنے بچوں کو تعلیم جو ہے قرآن و سنت سے دور کر دیا کرتے ہیں، یہ غلط طریقہ ہے۔ اور قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے ایک سبب بیان فرمایا، اگر اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ دنیا کے سارے لوگ کفر کے راستے پر چلے جائیں گے، سورہ زخرف میں اللہ نے فرمایا تو اللہ تعالیٰ کافروں کے گھروں کو، ان کی سیڑھیوں کو، ان کے چھتوں کو سونے اور چاندی کا بنا دیتا، سمجھ رہے نا، ہم صرف دنیا کی ترقی کے لیے غیروں کی تہذیب کو حاصل کرتے ہیں کہ یہ لوگ بہت ترقی یافتہ ہیں، یہ لوگ بہت ہائی فائی زندگی گزارتے ہیں، ان کو بڑی اچھی نوکریاں مل جاتی ہیں، ملازمتیں مل جاتی ہیں، چاہے ایمان رہے کہ نہ رہے، حیا رہے کہ نہ رہے، ہماری لڑکیوں کا بھی وہی حال ہے، بچیوں کا بھی وہی حال ہے، بچوں کا بھی وہی حال ہے، تو غیروں کی تہذیب و تمدن سے محبت کے نتیجے میں ہم اپنے علم دین کو چھوڑ دیتے ہیں اور اس کے دیوانے ہو جاتے ہیں، جبکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی، اس جیسا طریقہ اپنایا تو اس کا شمار اسی میں سے ہوگا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احب، جو آدمی جس سے محبت کرتا ہے قیامت کے دن اسی کے ساتھ رہے گا، حدیث صحیح ہے بالکل، جو آدمی جس سے محبت کرتا ہے نا قیامت کے دن اسی کے ساتھ رہے گا۔ تو یہ مغربی تہذیب سے محبت، یہ بھی انسان کو قرآن و سنت کے علم سے کیا کر دیتی ہے، دور کر دیتی ہے۔ بہت لوگ علم حاصل کر لیتے ہیں لیکن نبی کا نام پوچھو نہیں معلوم ہے، خلفائے راشدین کا نام پوچھو نہیں معلوم ہے، سمجھ رہے نا،
ईमान के अरकान पूछो नहीं मालूम है। बड़ी बड़ी डिग्रियों वाले, लाखों करोड़ों की कमाई करने वाले, बड़े बड़े जो है पोस्टों पे पहुंचने वाले मुसलमान, लेकिन उनको ये सब चीजें मालूम नहीं है, क्योंकि गैरों की तहजीब में उन्होंने इल्म हासिल किया और इस्लाम की तरफ कभी पलट कर नहीं देखा। और इसी तरह से एक सबब यह भी है, फिक्र आखरत का फुकदान, आखरत की खौफ जब दिल में नहीं रहेगी बचपन से, तो इंसान इल्म दीन क्या समझेगा, उसकी अहमियत को समझेगा? आखरत की फिक्र जब होगी ना, तो इंसान आखरत को संवारने के लिए कोशिश करेगा, और संवारने के लिए जब कोशिश करेगा तो पहला सवाल खड़ा होगा कि आखरत को संवारने का तरीका क्या है? कुरान और सुन्नत का इल्म है। अब देखिए, जो लोग आज के जमाने में भी, आज के दौर के अंदर भी, जो लोग बड़ी उम्र में इस्लाम कबूल कर लेते हैं, काफी दिनों तक भटकते हैं, कभी ईसाइयत में, कभी यहूदियत में, कभी मजूसियत में, कभी फला दीन में, हैं, भटकने के बाद जब मुसलमान होते हैं तो उनके दिल में कितना शौक होता है सूरह फातिहा याद करने का, हैं, कितना शौक होता है कुरान हिफ्ज करने का, कितना शौक होता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों को याद करने का। बूढ़े बूढ़े लोग इस्लाम मिलने के बाद उनके अंदर कितना जज्बा पैदा होता है। आप देखिए, आपके सामने जिंदगी गुजारने वाले ऐसे लोग मिलेंगे कि वो दिन रात मेहनत करके कुरान हिफ्ज कर लेते हैं, हदीसें याद कर लेते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की कई कई किताबें पढ़ डालते हैं। क्यों? मोहब्बत है आखरत से, आखरत की फिक्र है, जन्नत और जहन्नम का अकीदा मजबूत उनका हो गया। तो ये फिक्र आखरत की कमी और फिक्र आखरत का फुकदान, ये भी हमें दीन से दूर करता है। और इसमें एक बहुत बड़ा रोल सोशल मीडिया का है, सोशल मीडिया से मुतालिक, यानी मोबाइल है, इंटरनेट है, टेलीविज़न है, हम इतना ज़्यादा अपने दिमाग को उसमें बिजी रखते हैं ना कि हमको कुरान पढ़ने का मौका नहीं मिलता, समझे ना, कुरान सुनने का मौका नहीं मिलता, कुरान सीखने का मौका नहीं मिलता। बहुत सारे लोग दावत का काम करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात है, लेकिन अक्सर लोगों का हाल ये है कि उस पर जो मैसेजेज आते हैं सोशल मीडिया में, वो सिर्फ सेंड करते हैं। हमने आपको 10 लोगों की तकरीर सेंड कर दी, आपने फलां को 20 लोगों की तकरीर सेंड कर दी, सुनने वाला कोई है? किसी को सुनने का टाइम ही नहीं है। 10 ग्रुप बना के रखा, हर कोई एडमिन बना हुआ है, हर कोई भेज रहा है। डरना चाहिए हमको अल्लाह से। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के दिन एक सवाल होगा, मादा अमिला फी मालिमा, जो इल्म सीखा उस पर कितना अमल किया। तो ये भी एक मसला है कि आखरत का फिक्र बचपन से हमारे दिलों के अंदर होना चाहिए। वालिदैन की जिम्मेदारी है कि बच्चों के दिल में आखरत की फिक्र पैदा करें, ऑटोमेटिक वो दीन की राह में मेहनत और कोशिश करेंगे। और एक मसला ये भी है, कहते हैं कि अगर हम इल्म दीन नहीं, अगर हम इल्म दीन सीख भी लेंगे तो दुनिया के लोगों में हमारा क्या वैल्यू रहेगा, ये भी बोलते हैं लोग, इल्म दीन अगर सीखेंगे तो क्या वैल्यू रहेगा। मैंने मिसाल दी अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर रहमतुल्लाह की, कि उनके बाप को लोगों ने यही जो है जुमला सुनाया था कि आप इतने बड़े मालदार हो, आप अपने बच्चे को हाफिज बनाकर क्या करोगे। लेकिन देखिए मेरे भाइयों, इल्म दीन किसी को जलील नहीं करता, किसी को रुसवा नहीं करता। अगर सच्चे दिल से आप इल्म दीन सीखेंगे ना और उस पर अमल करेंगे, तो दुश्मन भी आपको सलाम करेगा, दुश्मन भी आपको इज्जत की नजर से देखेगा। देखिए, कोई भी आदमी जो सही मानों में इल्म दीन सीखे और उस पर अमल करे, वो जलील नहीं होता। जलील कब होता है? जब सीखने के बाद उसके खिलाफ अमल करता है। सीखने के बाद उसके खिलाफ अमल करेंगे तो हर कोई बुरा कहेगा। अगर सीख करके अमल करें, चाहे थोड़ा सा इल्म हासिल किया उसी पर अमल करेंगे ना, तो हम अपने समाज के एक मिसाली इंसान बन जाएंगे, एक मिसाली मुसलमान बन जाएंगे। लेकिन सीखने के बाद अमल ना करना, कुरान में तो वैसे कहा, गधे की मिसाल दिया, मसल الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا, उन लोगों की मिसाल जिनको तौरात दिया गया फिर उन्होंने उस पर अमल नहीं किया, तो गधे की मिसाल है। जैसे कि उसके जो है गधे की पीठ पे बुखारी, मुस्लिम, तिर्मिजी, अबू दाऊद, नसाई, इब्न माजा रख दिया जाए तो आलिम हो जाएगा, वो नहीं आलिम होगा, उस पर अमल नहीं करेगा, समझेगा ही नहीं। तो ऐसे हमारी मिसाल है। अल्लाह ताला हम सबको इस बुराई से बचाए कि इल्म दीन जो हम सीख रहे हैं हम खुद अमल करें और दूसरों को सिखाएं। तो इल्म दीन सीखने से कोई इंसान हकीर जलील नहीं होता। आज दुनिया की तारीख में देखिए कितने लोग डॉक्टर थे, उनकी कोई वैल्यू नहीं थी, प्रोफेसर थे, कोई वैल्यू नहीं थी, लेकिन जब दाई इस्लाम बन गए सारे लोग उनको सलाम कर रहे हैं, समझ रहे ना, कितनी मिसालें, हम क्या उसको बयान करें, सब लोग जानते हैं। जब तक वो डॉक्टर थे, प्रोफेसर थे, आलिम का काम नहीं करते थे, दीन के राह में मेहनत नहीं करते थे, उनका उतना तारुफ था नहीं, तारुफ था, लेकिन जब दीन के रास्ते में लग गए, अल्लाह को खुश और राजी कर लिया, अल्लाह ने उनको दर्जा मकाम दिया, या कि नहीं दिया। तो इल्म दीन के सीखने से कोई जलील नहीं होता, बल्कि इज्जत मिलती है। जलील उस वक्त होता है इंसान इल्म दीन सीखने से, जब अपने इल्म के खिलाफ वो अमल करता है। इसी तरह से एक आखिरी बात है, वो ये कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि अगर इल्म दीन सीख लेंगे तो जिम्मेदारी बहुत ज्यादा हो जाएगी। जैसे क्लास है ना, अब बहुत सारे लोग ये सोचकर इस क्लास में नहीं आ रहे हैं, अरे वही सब बातें तो सिखाएंगे जुमा में दर्स में बयान करते हैं। बहुत सारे लोग ये इतराज़ कर रहे थे कि क्या बयान होगा यहाँ पे, तकरीर जैसा कुछ होगा तो सुन करके चले जाएंगे, कोई इंटरेस्ट नहीं, कोई मज़ा नहीं है ना, कोई शीरीनी नहीं मिलेगी।
तो ये भी एक मसला है लोगों के दिल में, शैतान ये वसवसा डाल देता है कि अगर आप इल्म सीखोगे तो अमल करना पड़ेगा। इसलिए बहुत सारे लोग जलसों में नहीं जाते, कॉन्फ्रेंसों में नहीं जाते, बोले कौन जाएगा, पैसा भी खर्च करो, टाइम भी खर्च करो, ऊपर से अल्लाह सवाल भी करेगा कि इल्म सीखा था तो अमल क्यों नहीं किया, जब ना सीखेंगे ना अमल करना पड़ेगा। तो ये शैतानी वसवसे का जवाब वो हदीस है जो मैंने आपके सामने पढ़कर सुनाई, तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिमिन, इल्म दीन का हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है। तफसीलात का जानना तो फर्ज किफाया है, सब पर जरूरी नहीं है, लेकिन उसकी जुजियात, जो जरूरी जुजियात हैं, जरूरी जो मसाइल हैं, उसका सीखना हर मुसलमान पर वाजिब। आज लोग बोलते हैं नमाज का तरीका सही मानों में उलमा सीखे हैं, जनाजा पढ़ाने का तरीका उलमा जाने हैं, गुस्ल देने का तरीका उलमा जाने, कब्र को अंदर मैयत को उतारने का तरीका उलमा जाने, सब उलमा जाने, तो दूसरे लोग क्या करेंगे? ये सिर्फ उलमा की जिम्मेदारी है कि जो आलिम बन गए वही सब सिर्फ नमाज का तरीका जाने, ज़बह करने का वही तरीका जाने, निकाह वही पढ़ाएं, सारे लोगों की जिम्मेदारी है ना, ये तो बुनियादी चीज़ें हैं, इन सब चीज़ों का जानना हर शख्स को जरूरी है। तो लोग बोलते हैं अरे इल्म हासिल ज़्यादा क्या करोगे, अगर करोगे तो क़यामत के दिन जवाब देना पड़ेगा। उसके साथ दूसरा भी सवाल हो जाएगा, अगर आप ऐसा करोगे, इल्म हासिल नहीं करोगे और आप गुमराही की जिंदगी गुजारोगे तो कुरान में क्या, वकालू लो कुन्ना नस्मा व नाकिल मा कुन्ना फी असहाबिस सईर, सूरह मुल्क में अल्लाह ने क्या फरमाया, जहन्नमियों से जब पूछेंगे फरोश दारोगा और जहन्नम के फरिश्ते, तुम जहन्नम में क्यों आए, तो दुनिया में तो बोलते थे नहीं सीखो नहीं तो अमल करना पड़ेगा, वहां बोलेंगे लो कुन्ना नस्मा व नाकिल मा कुन्ना फी असहाबिस सईर, अगर हम सुनते दीन की बातों को और समझते तो जहन्नम में आते ही नहीं, क्योंकि प्रोग्रामों में माशाल्लाह ऐसी सी बातें सीखने को मिलती हैं, कभी कभी इंसान वो बात सुना होता है लेकिन आलिम का अंदाज़े खिताब इतना अच्छा होता है कि दिल में बात बैठ जाती है और आदमी अज़्म कर लेता कि अब हम ये गुनाह छोड़ के रहेंगे, ये नेकी करके रहेंगे, फिर इंसान नेक बन जाता है, क्योंकि ज़ुबान में बड़ी तासीर होती है ना, कभी कभी इंसान की ज़ुबान से कुछ ऐसे जुमले निकल जाते हैं जो जादू जैसा असर करते हैं, इंसान के दिल पर मुतासिर हो जाते हैं वो जुमले। तो इस तरह से बहुत सारे लोग ये बहाना करते हैं कि इल्म ज्यादा सीखोगे तो अमल ज्यादा करना पड़ेगा, क्योंकि हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जितना इल्म करो हासिल करोगे उतना अमल करना पड़ेगा। तो अच्छी बात है ना, इल्म हासिल करेंगे तो अमल का शौक पैदा होगा ऑटोमेटिक। तो ये चंद बातें थी मैंने आपके सामने रखी हैं, अगर किसी को कुछ सवाल है, कुछ पूछना है तो पूछ सकता है, मैंने कोशिश ये किया कि कुछ मुफीद बातें आ जाएं जो हमारे और आपके लिए फ़ायदेमंद हो, क्योंकि ये पहली क्लास थी और ये बताया गया कि आज तारुफ पेश कीजिए क्लास का, ताकि अगले क्लासेस में जो लोग शरीक हों उनका नुकसान भी ना हो और हम भी अगली तैयारी के साथ अच्छे जज्बे के साथ आएँ। और मैंने बताया कि हर इंसान के, हर जो है तालिबे इल्म के पास कलम और कापी होना चाहिए, जो भी सवाल उसको समझ में नहीं आता है वो अपना लिख ले और उसका जवाब मालूम कर ले, अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो क्लास के बाद भी पूछ सकता है, फ़ोन नंबर ले करके वो बाद में भी इल्म हासिल कर सकता है। हम लोग हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह तैयार हैं, जब भी आप पूछेंगे हम लोग बताएंगे, सेंटर का नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है। तो ये चंद बातें थी मैंने जो ज़रूरी समझी आपके सामने पेश की, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला कबूल फरमाए, और हम लोग यहाँ पे जो इल्म हासिल करने के लिए आए हैं अल्लाह हमें इखलास अता फरमाए कि जो सीखें इखलास के साथ सीखें, ताकि हमारे अंदर भी और आपके अंदर तब्दीली पैदा हो, कुछ इनकलाब आए, हमारी ज़िंदगियों के अंदर तकवा हो, अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए।